अरे मोटे, एक काम की बात बताऊं क्या, और एक राज भी बताऊंगी तुझे। क्या सच में? हाँ, पर उससे पहले तुझे हमें कुछ खिलाना पड़ेगा। इसमें क्या बात है, आ जाओ अंदर। तुम दोनों मेरे खास गेस्ट हो, तुम दोनों इधर बैठो, मैं तुम्हारे लिए अभी गर्मा गर्म चिकन बना कर लाता हूँ। अरे चंपा, बताना क्या प्लान है तेरा। चुप, वरना चिकन हाथ से निकल जाएगा। ला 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 ला, स्पेशल डिश तैयार है। अरे वाह, खुशबू तो मस्त आ रही है। अरे खाओ ना दोस्तों। चलो फिर टूट पड़े खाने पर।